विपुल मात्रा रे निशा कप सिरप जबत 4 जन गिरफ होइछन्ते। संबलपुर जिलार ऐंठापाली बरेपाली खेतराजपुर थाना अंचल में संबलपुर पुलिस चढ़ाऊ 108 कप सिरप जबत करने सहित 4 जन को गिरफ करिछि पुलिस। गिरफ अभियुक्तों ठारू नगद 16,940 टंका जबत करा जाइछि। सेपरि खेतराजपुर धनुपाली पुलिस पक्षरु विभिन्न स्थान में चढ़ाऊ होइछि। 4 जन को गिरफ करने सहित 7,530 टंका जबत करिथिबा सूचना दैछि पुलिस। टोटाल 4 जन को अरेस्ट करूँ। खेतराजपुर थाना तरु अरेस्ट कराई चंदन नायक बोली ता पाखरु 20टा एडल्टरेट कप सिरप जोटा विंसरेक्स एवं 5,540 टंका लक्ष्मी डोंगरी छक से पाखरु धरा है। टोटाल कप सिरप रे आमर 108 बोतल कप सिरप एडल्टरेट कप सिरप टैबलेट खाली बोतल एवं कैश 16,940 टंका सीजर होती। से अरेस्ट होती आज फरवर्ड हेबे।